decided that we will take a lesson on बायोडायवर्सिटी. बायोडायवर्सिटी वर्ड कब इस्तेमाल हुआ उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी. आई विल टेक योर क्वेश्चंस टुवर्ड्स द एंड बिकॉज अदरवाइज थोड़ा मुझे डिस्टर्बेंस लगने लगता है. बायोडायवर्सिटी एज अ कॉन्सेप्ट केम फर्स्ट इन 1985. उसके पहले हम वर्ड यूज करते थे बायोलॉजिकल डायवर्सिटी. द मीनिंग ऑफ द वर्ड हैज रिमेन द सेम बट द यूसेज ऑफ द वर्ड हैज चेंज्ड. हम इंटरनेशनल डे मनाते हैं बायोडायवर्सिटी का ऑन द 22nd of May. ऑन दिस डे दिस ईयर फॉर 2021 इट हैज बीन प्लेज्ड कि हम जो है इस साल अवेयरनेस किस तरह से क्रिएट करेंगे. वी फॉर दी एनवायरमेंट. दिस इज अ कैरी ओवर इफेक्ट ऑफ 2020 जब हमारे थे हमारा कहना क्या से क्या स्लोगन था फॉर द इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे. आर सॉल्यूशंस आर इन नेचर. और 2021 के लिए हमारा स्लोगन है वी आर अ पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन. आई रिपीट फॉर 2021 आर स्लोगन इज वी आर अ पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन. एंड 2020 में वी वर आर सॉल्यूशंस आर इन नेचर. तो 2020 में हम कह रहे थे कि हमारे सारे प्रॉब्लम की सॉल्यूशंस नेचर में हैं. और इस साल 2021 में हम कह रहे हैं कि वी आर पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन. मीनिंग टू से दैट वी एज ह्यूमंस इफ वी कोलैबोरेट ओनली देन कैन वी मेंटेन द बायोडायवर्सिटी ऑफ द एनवायरनमेंट. 2050 तक इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी. Convention on Biodiversity came into existence in 1992. It is also known as the UNCBD, that is the United Nations Convention on Biodiversity. It came into existence in 1992. Its present signatories are 193 countries. Aur is saal iska convention abhi May 22nd ko hona tha, but because of the COVID situation, it has not been held and it is likely to be held on the 15th of October. And the place where they are saying that this is going to be held is called Kunming in China. I will write it for you. Kunming in China. And that is the hilarious part of it. Because we have faced a COVID situation which is said to have evolved out of China, and it is said that as the biodiversity of the earth reduces, our capacity to withstand all such viruses and all such fungi and parasites is going to reduce with time. Biodiversity ke do hisse hai. A, the concept, the factors which affect it. How do we measure biodiversity? And the other part is the conservation part. Conservation part mein aapke sare national parks aa jate hain, aapke zoological parks aate hain, aapke biosphere reserves aate hain, aapka wetland aata hai, Ramsar convention aata hai, sustainable development aata hai. These are all parts of biodiversity conservation. And biodiversity per se as a concept, it remains a little different. So we will first, in today's class, we are going to talk about biodiversity per se. And in the next class, I will take conservation because biodiversity in itself becomes a very extensive kind of a concept. Ab hamare paas biodiversity ke concept ko understand karne ke liye, we need to understand what is biodiversity. So biodiversity is the variety of life on earth in all its forms and in all interaction. So our plant, animals, chahe niche se upar tak if you go by the division in the animal kingdom, right from the protozoa to your bacteria, to your fungi, to your mollusk, fir vertebrates, invertebrates, sare hi iske hissedar hai. Plants may all kinds of plants, algae, fungi, your angiosperms, everything, non-flowering, flowering plants, everything comes in the sphere of biodiversity. Biodiversity, aap understand karte hai in interaction with
the environment, and both influence each other. There are various zones of biosphere, and a concept has come by Myers where he talks of biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot kya hota hai? आपके पास इन्होंने 34 इकोसिस्टम्स आइडेंटिफाई किए हैं अर्थ पे जिनको की एक्सटिंक्शन के करीब है. अब यहाँ पर बहुत प्रकार की स्पीशीज है जिसको एंडेमिक कहा जाता है. एंडेमिक का क्या मतलब है? एंडेमिक मतलब जो उस जगह के लिए नेटिव है और वहां से उसके बाद वो चीज कहीं और नहीं मिलती, वो स्पीशीज कहीं और नहीं मिलती. इस वजह से इन एरियाज को हम एंडेमिक कहते हैं. अगर हम अपने देश की बात करें तो हमारे देश में 10 ऐसे इकोसिस्टम्स एग्जिस्ट करते हैं जहां पे की देयर इज अ डाइवर्सिफिकेशन ऑफ वेजिटेशन एज वेल एज एनिमल्स. वी विल टेक अप दिस 10 इकोसिस्टम जोन्स. वी विल आल्सो टेक अप व्हाट आर द फैक्टर्स व्हिच इफेक्ट बायोडायवर्सिटी. देन वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि बायोडायवर्सिटी को हम मेजर कैसे करते हैं. The factors which are responsible for the erosion of biodiversity, that also we'll try to understand. अब हमारा हम लोग सबसे पहले क्या कह रहे थे कि biodiversity की definition क्या है? It includes all the variety of life on earth in all its form and all its interaction. हम ये भी बताना चाहते कि if there is a loss to biodiversity, we are hurtling towards a sixth kind of an extinction on earth. आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा कि there have been 5 massive extinctions on the surface of the earth. What are these 5 massive extinctions? एक सबसे पहले, all of them are attributable to geological reason. मतलब, because of the natural physical environment which existed on earth, we had these mass extinctions. So first there was a huge lot of volcanic eruptions. Volcanic eruption की वजह से there was a mass extinction on the surface of the earth. इसके बाद we had some meteorites. Meteorites की वजह से पूरे 65 million years ago हमारी पूरी dinosaur वाली जो race है वो हमारे earth के planet से disappear कर गई थी. There were a series of ice ages millions of years ago, about 123 million years ago, जिसकी वजह से हमारे यहाँ disruption हुआ था और mass extinction हुआ था. और कहा जा रहा है कि this loss to biodiversity, we are hurtling towards the sixth mass extinction. All efforts of humanity at present, efforts of biologists, ever efforts of environmentalists, are such that कि ये चाहते हैं कि 2050 तक at least we are able to control the loss of species. अब species क्या होता है? Species is the smallest unit for interaction between two kinds of living organisms. तो अगर आप जो एक species है वो जब एक reproductive relationship में दूसरी के साथ रहेगी तो वो जो सबसे smallest unit है उसको हम species कहते हैं. Species किस चीज से बनी होती है? Species genes से बनी होती है. तो अब जब हम देखेंगे कि हम diversification of बायोडायवर्सिटी को अंडरस्टैंड करते हैं तो उसके वेरियस लेवल्स हैं. वो लेवल्स क्या क्या होते हैं? एक जीन्स का लेवल होता है वेयर देयर इज अ डाइवर्सिफिकेशन और बाइफर्केशन इन द जीन्स ऑफ द स्पीशीज. एक स्पीशीज के लेवल का बाइफर्केशन होता है. फिर ये स्पीशीज टुगेदर फॉर्म अ कम्युनिटी. फिर ऑल दीज कम्युनिटीज टुगेदर फॉर्म एन इकोसिस्टम. तो दीज आर द वेरियस ग्रेड्स ऑफ द biodiversity which exists. Who is known as the father of biodiversity? Edward Wilson Osborne ko hum kehte hain he is the father of biodiversity. He is also called the new Darwin. And why is Wilson Osborne called the father of biodiversity? Because way back in 1985 he was the first to recognize that the disappearing forests and the disappearing animals will ultimately bring down the sixth extinction of this earth. उन्होंने एक concept दिया है hippo, जिसके various parts है, जैसे habitat loss है, pollution है, climate change है, that also we'll take up.
और इन रीजंस के कारण ही सेज दैट देयर इज अ लॉस ऑफ बायोडायवर्सिटी ऑन द प्लैनेट एंड एट द सेम टाइम वी आर ऑल्सो नॉट एबल टू कंजर्व वॉट वी वॉन्ट टू कंजर्व. ऐसा कहा जा रहा है कि अब हम इस देश में हर दिन 150 स्पीशीज लूज कर रहे हैं ड्यू टू एक्सटिंक्शन. ये डिफरेंट काइंड ऑफ डेटा इज अवेलेबल एट डिफरेंट प्लेसेस बट वी विल गो बाय व्हाट यूएनसीटीएडी सेज एंड द डब्ल्यूडब्ल्यूएफ बिकॉज दीज टू एजेंसीज आर द मोस्ट ऑथेंटिक और इनके हिसाब से हम लोग 150 स्पीशीज रोज खो रहे हैं ऑन प्लैनेट अर्थ. इनको खोने से ऐसा नहीं है कि आपका इकोसिस्टम कोलैप्स कर रहा है बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ द इंटरलिंकेजेस बिटवीन स्पीशीज बिटवीन कम्युनिटीज बिटवीन इकोसिस्टम्स वी आर लाइकली टू लूज द बायोडायवर्सिटी ऑफ द प्लैनेट एंड अल्टीमेटली वी विल बी लूजिंग लाइव्स. अगर आप बायोडायवर्सिटी को समझने की कोशिश करिए तो आप सांस भी नहीं ले सकते, पानी भी नहीं पी सकते, खाना भी नहीं खा सकते अगर बायोडायवर्सिटी ना हो. ऐसा क्यों? बिकॉज प्लांट्स आर अ पार्ट ऑफ बायोडायवर्सिटी. अगर आपके प्लांट कवर चला जाएगा, आपका फॉरेस्ट कवर चला जाएगा, आपको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा. हमने देखा है कि ऑलमोस्ट जर्मनी हैज लॉस्ट 75% ऑफ इट्स इंसेक्ट पॉपुलेशन इन द लास्ट 25 ईयर्स. और इंसेक्ट पॉपुलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज विदाउट इंसेक्ट्स कोई पॉलिनेशन नहीं होता. We have tried to artificially bring in pollination, but we have not been successful. तो जो pollination bees करती हैं या जो pollination हमारे monkeys करते हैं, ये pollination deep अपने tropical forests में जो animals रहते हैं, वो जो इस प्रकार से dispersal of seeds करते हैं, जिससे fruits होते हैं, उसके बगैर हम survive नहीं कर सकते. सो वी कैन नॉट हैव एयर विदाउट द प्लांट्स क्योंकि वो ऑक्सीजन नहीं देंगे तो हम सांस नहीं ले पाएंगे. हमको खाने को नहीं मिलेगा बिकॉज वी विल नॉट गेट फूड टू इट इफ देयर इज नो डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट्स. एंड इट इज सेड दैट आर फॉरेस्ट आर द गोडाउन्स फॉर अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मेडिसिन व्हिच आर बीइंग मैन्युफैक्चर्ड एट प्रेजेंट. तो आप यकीन करिए कि जो आर्टिफिशियल केमिकल्स हम यूज करते हैं अपनी मेडिसिन में, दे आर वेरी एक्सपेंसिव और हम बहुत ज्यादा ज्यादा हद तक अपने एनवायरमेंट अपने फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है फॉर मेडिसिन. और अगर ये फॉरेस्ट नहीं रहेंगे तो हमारे पास ये मेडिसिन नहीं रहेंगी. देर इज एन एस्टिमेशन बाय यूएनसीटीएडी इन द ईयर 2020 वेयर दे आर सेइंग कि जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हमारे प्लैनेट पे हो रहा है इसके लिए जो अभी अर्थ एग्जिस्ट कर रही है इसके अलावा हमें एक और 1.56% की अर्थ चाहिए होगी मोर देन द प्रेजेंट अर्थ टू बी एबल टू कंट्रोल द पॉपुलेशन एक्सप्लोजन व्हिच इज टेकिंग प्लेस ऑन दिस प्लैनेट. फर्स्ट इफ वी वांट टू लिव द लाइफस्टाइल ऑफ एन अमेरिकन सिटीजन देन वी वांट हाउ मेनी 3.9 अर्थ्स the same as the present one to exist in the near future if you want to complete the century. If you want to live like the resident of Qatar we will need 4.8 such earths. matlab ek hamari earth hai jiska aap circumference aap pura area kehte hai kitna hai 40,748 mein pura aapka ye earth ka circumference aata hai. ab इसी के बराबर आपको 3.9 और अर्थ चाहिए यदि आप एक अमेरिकन सिटीजन की तरह रहना चाहते हैं, अगर आप इस बायोडायवर्सिटी को प्रिजर्व करें तो आपको अपने लाइफस्टाइल में चेंज लाने की जरूरत है अगर आप इस तरह से जीना नहीं चाहते. देयर इज अ कॉन्सेप्ट कॉल्ड नेचुरल इकोनॉमिक्स. नेचुरल इकोनॉमिक्स में ऐसा होता है कि जो हमारे बायोस्फियर्स हैं एंड हम प्रिडिक्ट करते हैं मोटा मोटा आर बायोलॉजिस्ट्स एंड आर एनवायरमेंटलिस्ट से दैट वी हैव 17 सच बायोस्फीयर्स ऑन अर्थ. ये जो 17 बायोस्फीयर्स हमारी अर्थ के हैं इनकी एनुअल वैल्यू एंड आई रिपीट देयर एनुअल वैल्यू इज $33 trillion. दैट इज द अमाउंट ऑफ मनी व्हिच वी आर गेटिंग फ्रॉम द बायोस्फीयर्स इन वन फॉर्म और दी अदर. जैसे आपके पास जो एक फंगस होता है वो एक एनिमल है स्लॉथ.
दोज़ हू हैव सीन लायन किंग, जो एक है बच्चों की, उसमें वो एक स्लॉथ दिखाया है, द वन हू कीप्स गॉबलिंग अप एवरीथिंग, दैट्स अ स्लॉथ. उसकी बहुत लंबी सी टंग होती है और वो कुछ भी टंग बाहर निकालता है तो फट से उसको खा जाता है. दोज़ हू हैव सीन द लायन किंग विल अंडरस्टैंड व्हाट अ स्लॉथ इज. तो जो स्लॉथ की फर पर फंगाई लगता है, दैट इज वेरी गुड एंड सर्व्स एज अ मेडिसिन फॉर कैंसर पेशेंट्स. अब आप स्लॉथ को एक्सटिंक्शन की तरफ ले जा रहे हैं. ऑलरेडी हम लोग डोडो, एक वो जो मैमथ दिखाते हैं, दैट बिग एलिफेंट इन द आइस एज जिसको दिखाते हैं, दैट्स अ मैमथ. मैमथ आर ऑलरेडी एक्सटिंक्ट फ्रॉम प्लैनेट अर्थ. तो जिस तरह से हम एक्सटिंक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, जो हमारे को मेडिसिन मिलती हैं वो हमारी अब खत्म हो जाएंगी. देर इज एन एस्टिमेशन बाय WWF दैट 97% ऑफ दिस अर्थ इज बीइंग ऑक्यूपाइड बाय ह्यूमंस एंड देयर फाइव लाइफ स्टॉक. फाइव लाइफ स्टॉक में क्या होगा, आपके ये गाय भैंस आ जाते हैं उसमें, आपका ये पोल्ट्री और पिग आ जाएगा उसमें, आपके हॉर्सेस आ जाएंगे. दीज आर द थिंग्स विच वी नीड टू सर्वाइव. और ये क्या कर रहे हैं, ये जिस प्रकार से हम इनको, इनका बायोमास इंक्रीज होता जा रहा है, इससे हमारे लेवल ऑफ पोल्यूशन, इससे हमारा क्लाइमेट चेंज बहुत ज्यादा हो रहा है. इफ यू आर अवेयर ऑफ द ग्रेट फायर्स ऑफ ऑस्ट्रेलिया, इतने फायर्स वहां पर क्यों हुए, व्हाई डिड दीज फायर्स टेक प्लेस इन ऑस्ट्रेलिया. दीज फायर्स टुक प्लेस इन ऑस्ट्रेलिया बिकॉज ऑफ द ह्यूज पॉपुलेशन ऑफ काउस विच एंड बफलोज विच दे हैड, जिसकी वजह से कि इतना ज्यादा ड्राइंग हुई उस एरिया की. देर वॉज ओवर ग्रेजिंग ऑफ द लैंड. ओवर ग्रेजिंग की वजह से देर वॉज सॉयल इरोजन, टेम्परेचर्स हैव रीच्ड ऑलमोस्ट 50 डिग्रीज. और जो ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट है, जहां कभी कभी बारिश होती थी, वहां बारिश होना बंद हो गई. और पहले भी ऐसा नहीं है कि डेजर्ट फायर्स नहीं होते थे, डेजर्ट फायर्स होते थे, बट वो अपने आप नेचुरली कंट्रोल हो जाते थे. अभी दिस टाइम द फायर्स हैव गॉन अलॉन्ग फॉर ऑलमोस्ट अ मंथ. आई एम टॉकिंग ऑफ द ऑस्ट्रेलियन फायर्स विच टुक प्लेस इन 2019. आप उसके बारे में पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा. कमिंग टू द अमेज़न फॉरेस्ट, द अमेज़न फॉरेस्ट आर सेड टू बी द लंग्स ऑफ द अर्थ. ऐसा कहते हैं कि 10 to 15% ऑफ ऑक्सीजन जो हमें मिल रही है इज बिकॉज ऑफ दीज अमेज़न फॉरेस्ट. अब अगर आप बायोडाइवर्सिटी की स्केल पे देखिए, तो द मोस्ट रिच कॉन्टिनेंट इन बायोडाइवर्सिटी इज साउथ अमेरिका. द रिचेस्ट कंट्री इन बायोडाइवर्सिटी इज ब्राजील. अगर आप स्पीशीज की वेरिएशन को देखना चाहेंगे तो ऐसा कहा जा रहा है कि ऑलमोस्ट देर आर 14,000 काइंड ऑफ बर्ड्स इन कोलंबिया. और अगर आप ग्रीनलैंड चले जाते हैं तो वहां पर जो है खाली 56 वैरायटी ऑफ बर्ड्स है. अगर आप इंडिया आ जाते हैं तो यहाँ पे 1200 वैरायटी ऑफ बर्ड्स है. व्हाई आई एम गिविंग यू दीज स्टैटिस्टिक्स इज टू अंडरस्टैंड द वेरिएशन विच एग्जिस्ट इन बायोडाइवर्सिटी ऑफ अ रीजन. अब ये जो गोल आकार है, ये बहुत ज्यादा गोल मुझसे बन नहीं पाया है, बट आई थिंक दैट दिस इज द अर्थ. अब अर्थ में अगर हम ये 0 डिग्री मान लें तो दिस इज द इक्वेटर एंड दिस इज 23 डिग्रीज नॉर्थ. ये आपका हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ये हो गया आपका साउथ. ये हो गया आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न. इट इज सेड दैट 70% ऑफ द बायोडाइवर्सिटी एग्जिस्ट बिटवीन दीज टू ट्रॉपिक्स. आपने आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा कि द अर्थ इज डिवाइडेड इंटू लैटिट्यूड्स एंड लॉन्जिट्यूड्स. अगर नहीं पढ़ा है तो सिंपली आपको बता दें कि एक्स एक्सिस पे आपका लैटिट्यूड आता है क्योंकि दीज आर फ्लैट स्ट्रेट लाइंस, और लॉन्जिट्यूड आपकी लंबाई में आता है. आज बायोडाइवर्सिटी पढ़ने के लिए हमको सिर्फ लैटिट्यूड के बारे में परवाह करनी है, लॉन्जिट्यूड के बारे में हम उतनी बात नहीं करेंगे. तो 0 डिग्री पे आपका इक्वेटर है और 23 डिग्री नॉर्थ साउथ पे आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है. ऐसा कहते हैं कि हमारी जो डाइवर्सिटी है बायोस्फीयर की, वो इन दोनों के बीच में बिटवीन द ट्रॉपिक्स कॉन्सेंट्रेटेड है. अगर आप इधर से फिर इधर जाएंगे तो आपका ये आ जाएगा आर्कटिक सर्कल, या आपका आ जाएगा एंटार्कटिक सर्कल, और ये आपका नॉर्थ है और साउथ है. फ्रॉम नॉर्थ पोल विच इज एट 90 डिग्रीज, एज यू कम टूवर्ड 0 डिग्रीज, योर बायोडाइवर्सिटी इंक्रीजेस मेनी फोल्ड. और जैसे जैसे आप इक्वेटर की तरफ से पोल की तरफ जाते हैं, आपकी बायोडाइवर्सिटी डिक्रीज होती है. सो वी आर सेइंग दैट एज टेम्परेचर इंक्रीजेस,
बायोडाइवर्सिटी ऑल्सो इंक्रीजेस बट ओनली अप टू अ लिमिट। अगर आप इंडिया के थार डेजर्ट पर जाएंगे तो थार डेजर्ट में आपको बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी नहीं मिलेगी। वाई? बिकॉज जब बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है तो वहां पर कोई चीज उगती नहीं, क्योंकि पानी की कमी हो जाती है। ऑल्सो द सॉइल कैन ओनली होल्ड दिस मच एंड नथिंग बियॉन्ड दैट। But the tropics are considered to be the biggest hotspots for biodiversity. तो जब भी आप अपना आंसर लिखिए किसी भी कंट्री के बारे में आपसे बोला जाए या आपको biodiversity के बारे में कोई जिक्र करना हो, अगर आप questions देखिए biodiversity के, तो there are many questions about biodiversity. First is what is biodiversity? How can you conserve it? एक ये question पहले आया हुआ है। फिर उन्होंने पूछा है what are biosphere reserves? अब biosphere reserves आपका conservation में आएगा। There's a whole lot of questions on Project Tiger. There's something on the Deer Park. Then Wetland Convention. Then Sustainable Development. Then Ramsar Convention. ये सारी conservation के part हैं। और biodiversity per se में वो ये पूछते हैं कि आप biodiversity कैसे measure कर सकते हैं? आप उसको किस तरह से diversify करेंगे? What are the factors which go into the degradation of the environment? When they write that, then it becomes the biosphere reserve. I'm so sorry for this disturbance. We didn't realize ki ye problem thi. Anyway, so what I was trying to say is ye aapka 0 degree equator hai aur iske north aur south mein between these areas aapko puri biodiversity milti hai. Now coming back to where we were, ye aisa manna hai sabka ki hamare paas is samay 1.7 million different varieties of species hai. और ऐसे बताया जा रहा है कि 7 to 8 million स्पीशीज है हमारे पास, जो कि इस वक्त हमको उनकी मैपिंग नहीं हुई है। मैपिंग होने में अभी थोड़ा टाइम लग रहा है, बट सम पीपल एस्टिमेट दैट देयर आर अनदर 100 million स्पीशीज व्हिच आर अवेलेबल ऑन अर्थ, जिसकी मैपिंग नहीं हुई। बट इट इज फॉर पर्पस ऑफ स्टैटिस्टिक्स, जस्ट रिमेम्बर वी हैव मैप्ड अबाउट 1.7 मिलियन स्पीशीज ऑन द प्लैनेट अर्थ एंड दैट 7 to 8 million आर स्टिल लेफ्ट टू बी मैप्ड। अब हार्टलैंड ऑफ बायोडाइवर्सिटी में अगर आप जैसे देखिए कि इन ट्रॉपिक्स विद इन अ किलोमीटर ऑफ 15 हेक्टर्स या 37 एकर्स बोर्नियो फॉरेस्ट में देयर आर 700 स्पीशीज ऑफ ट्रीज। अगर आप नॉर्थ अमेरिका में जाएंगे तो टोटल नंबर ऑफ स्पीशीज सिर्फ इतनी है। तो इट मीन्स टू से दैट 700 स्पीशीज ऑफ ट्रीज आर फाउंड इन ओनली 37 acres of Borneo forest, which is an area in the tropical region. और ये आप देखेंगे कि जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, ये सारे islands हैं which are near Indonesia. और ये islands are all in the tropical belt. तो इससे आपको diversification का idea आएगा. Whereas when you go towards North America, which doesn't come in the tropics, it comes in the आर्कटिक सर्कल में वो आता है, आर्कटिक सर्कल में विच इज 66 डिग्रीज नॉर्थ फ्रॉम द इक्वेटर। जब ये यहाँ पे आता है तो यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका, मोस्ट ऑफ नॉर्थ अमेरिका कम्स इन दिस 66 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड। तो वहां पे वैरायटी टोटल उस कंट्री की इज अबाउट 700 ट्रीज, जबकि इन अ स्मॉल एरिया इन बोर्नियो इन 15 एकर्स यू हैव अबाउट सम 700 प्लांट्स। इसको स्पीशीज रिचनेस और स्पीशीज की अबंडेंस इस तरह से करके डिफाइन किया जाता है। वी विल नाउ गो इनटू व्हाट आर द लेवल्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी। देयर आर स्पीशीज की डाइवर्सिटी होती है। स्पीशीज की डाइवर्सिटी में क्या होता है? स्पीशीज रिचनेस, विच मींस हाउ मच ऑफ एनी स्पीशीज इज प्रेजेंट इन अ पर्टिकुलर कम्युनिटी। और एक स्पीशीज डाइवर्सिटी होती है, मींस the number of species which are present in one ecosystem or one community. For example, अगर आप tropics में देखेंगे तो वहां पे आपको rubber tree भी मिलेगा, वहां पे आपको palm tree भी मिलेगा, वहां आपको oak tree भी मिलेगा. Now these are all different species in one ecosystem. There can be many varieties of the palm tree. तो जो ये variety है of the palm tree, ये आपको ये डिफरेंट वराइटीज ऑफ पाम ट्री आपकी स्पीशीज रिचनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। दीज आर ऑल द वेरियस लेवल्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी। अब लेवल ऑफ बायोडाइवर्सिटी के साथ साथ एक कॉन्सेप्ट आपको मैं दूंगी, एक है वॉटर डिस्टेंस फ्रॉम द सी
One is that, and second is land and sea breezes. One is that concept, and one is the concept of altitude. अब altitude में आपके पास क्या हो जाता है? Altitude में आपके पास हो जाता है कि as you keep on rising, जैसे जैसे आप for every 166 meters of rise, the temperature falls by 1 degree centigrade. ये आपको बताया किसी ने कि the effects of altitude on temperature. अब इसको आपको मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि यू विल बी बेटर एबल टू अप्रिशिएट कि ऑल्टीट्यूड के संग जैसे जैसे व्हाट इज ऑल्टीट्यूड, ऑल्टीट्यूड इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सी. सो फॉर एवरी 166 मीटर राइज, फॉर एवरी 166 मीटर राइज द टेम्परेचर फॉल्स बाय 1 डिग्री सेंटीग्रेड. It does not mean necessarily that with the decrease in temperature, the diversity falls. In fact, with the decrease in temperature, अगर आप इस तरह से जाइएगा और ये आप इंडिया का मैप समझ लीजिए, ये आपके पूरे वेस्टर्न घाट से है. वेस्टर्न घाट आर कंसिडर्ड टू बी द वन ऑफ द हॉटस्पॉट्स ऑफ बायोलॉजिकल डायवर्सिटी और बायोडायवर्सिटी. जैसे जैसे और ये आपकी सी आप जैसे बढ़ते हैं तो इसमें टेम्परेचर गिरता है और बायोडाइवर्सिटी बढ़ती है, बट ओनली टू अ लिमिटेड एक्सटेंट. और इस वजह से इसको ऑल्टीट्यूड को बल्ज कहते हैं. दिस इज कॉल्ड द बायोडाइवर्सिटी बल्ज. ये बल्ज क्या होता है? द बल्ज इज दैट अप टू अ लिमिट when the temperature falls, the biodiversity keeps on increasing. However, after a limit, it stops. क्योंकि temperatures इतने ज़्यादा कम हो जाते हैं that the amount of precipitation and temperature falls, so the soil is not so conducive for these species to grow. The same is the condition with the tropics. Tropics के साथ भी ऐसे ही है कि जैसे जैसे आप एकदम इक्वेटर पे पहुंचेंगे तो उतने टेम्परेचर हाई होते हैं कि वहां पर डायवर्सिटी आपको कम दिखेगी, बट आप जैसे इक्वेटर के 23 डिग्री नॉर्थ साउथ जाएंगे तो बायोडायवर्सिटी अपने आप बढ़ती जाएगी बिकॉज नाउ द टेम्परेचर एज वेल एज द रेनफॉल आर इंक्रीजिंग अप टू अ लिमिट. तो अगर आपका ये इक्वेटर है तो इक्वेटर के इतनी दूर में दोनों तरफ आपके सारे बायोडायवर्सिटी के हॉटस्पॉट्स मिलते हैं. इसी तरह से 2/3 ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विद वाटर एंड 2/3 ऑफ इंडिया इज आल्सो सराउंडेड बाय वाटर. तो यू हैव द अरेबियन सी एंड यू हैव द बे ऑफ बंगाल एंड यू हैव द इंडियन ओशन. यहाँ पे आपके पास जो अंडमान और निकोबार आइलैंड्स हैं ये भी हमारे हॉटस्पॉट जो बायोडायवर्सिटी के हॉटस्पॉट है उनका हिस्सा है. तो अगर आप देखेंगे ग्रोथ पूरी फैक्टर्स लेवल्स ऑफ बायोडायवर्सिटी की तो दे विल बी स्पीशीज, स्पीशीज विल फॉर्म अ पार्ट ऑफ अ कम्युनिटी एंड द कम्युनिटी विल फॉर्म अ पार्ट ऑफ द इकोसिस्टम. दे विल बी अ वेरिएशन इन स्पीशीज एंड बिटवीन स्पीशीज. जितनी रिचनेस होगी बिटवीन स्पीशीज उतना रिच आपका बायोडायवर्सिटी मेंटेन किया जाएगा. अब जो स्पीशीज की रिचनेस है उनको हम अल्फा, बीटा और गामा की तरह से मेजर करते हैं. व्हाट इज स्पीशीज रिचनेस? स्पीशीज रिचनेस आर कि हाउ मेनी स्पीशीज आर देयर इन अ पर्टिकुलर एरिया. इफ सपोज दैट एनिमल्स एंड प्लांट्स की डायवर्सिटी बहुत हाई है तो आपके पास बोथ मैमल्स एज वेल एज इंसेक्ट्स are there in one common area, तो फिर वहां की जो species richness है वो बहुत ज्यादा है. उसी तरह से उसकी evenness means within a species कितना variation है, that is the evenness of the species. यार उस species के कितने लोग present हैं उसी ecosystem में उसको evenness कहते हैं और इसको हम measure करते हैं by the process of alpha, beta and gamma.
Now, what is the alpha diversity? Alpha diversity refers to diversity in a particular area or community or ecosystem and is measured by counting the number of species within the ecosystem. So suppose that कि आप एक ट्रॉपिक्स में गए तो ट्रॉपिक्स में आपके पास नीचे एक कैनोपी है, कैनोपी के बाद आपके पास श्रब्स हैं, श्रब्स के बाद आपके पास ट्रीज हैं और ट्रीज के बाद आपके ऊपर उसके ऊपर आपके पास पाम ट्रीज हैं या कोकोनट ट्रीज आपको दिख रहे हैं. तो ये आपकी पूरी टैक्सा, टैक्सा मतलब स्पीशीज, ये स्पीशीज आपकी वैरायटी है. तो ये आपकी रिचनेस ऑफ स्पीशीज हो गई. तो एक जगह फॉर एग्जाम्पल लेट्स टेक द अमेज़न फॉरेस्ट. तो अमेज़न फॉरेस्ट में आपके पास कितने प्रकार की स्पीशीज है, ये आपका मेजरमेंट हो गया अल्फा. द वैरायटी ऑफ स्पीशीज विच अकर इन अ पर्टिक्यूलर एरिया इज द अल्फा मेजर ऑफ बायोडाइवर्सिटी. आई होप आई एम क्लियर. द नंबर ऑफ स्पीशीज, द वैलिड अमाउंट एंड नंबर ऑफ स्पीशीज which occur in a particular area is the alpha measure of biodiversity. Ab beta kya hai? Beta diversity is species diversity between ecosystems. This involves comparing the number of taxa that are unique to each of the ecosystems. Ab aapko sundari trees to milenge nahi Amazon forest mein, because they are two different ecosystems. Aise hi aapko cactus nahi milega Amazon forest mein. When you compare two ecosystems for the existence of taxa, taxa is another word for species, jab aap in dono ko measure karte hain, in dono ko compare karte hain, tab aap beta statistics use karte hain biodiversity ki. To alpha is how many species in a particular region. Alpha is how many in one ecosystem. Beta aapka kya ho gaya? How many between two systems, between two ecosystems. Okay, now we come to the third part, which is called the gamma diversity. Gamma diversity kya hai? Gamma diversity is the measurement of the overall diversity for different ecosystems within a region. So aap agar Deccan Plateau lenge, to Deccan Plateau mein kya kya aayega aapka? Deccan Plateau mein jo area border karta hai Western Ghats ko ya Eastern Ghats ko, वो आपका पूरा ट्रॉपिकल मॉनसून टाइप ऑफ क्लाइमेट का हो जाएगा. जैसे जैसे आप अंदर जाएंगे तो डेसीड्यूस फॉरेस्ट आएगा और अंदर जाएंगे तो श्रब्स आएगा और बीच में ग्रासलैंड्स आएंगे. तो अगर आप ये पूरे डेक्कन प्लेटो रीजन का, एक रीजन की सारी इकोसिस्टम्स को एक साथ पढ़ेंगे या कंपेयर करेंगे तो उसको कहा क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है गामा डाइवर्सिटी. Gamma diversity is measurement of the overall diversity for different ecosystems within a region. So first aapka alpha ho gaya, how many in one ecosystem, beta ho gaya, how many between two ecosystems, and gamma aapka ho gaya, different taxa in the different ecosystems in a region. You'll have to forgive me for the word, I'm not so familiar, but if you can read it fine, otherwise apne comment box mein daliyega, isko hum log define karke aapko bata denge. Just remember alpha is for one particular region, beta is between different regions, and gamma is the different ecosystems in one particular region. Then it becomes a gamma diversity. Ab species ki evenness kya hoti hai? It refers to how close in number each species in an environment is.
Mathematically, it is defined as a diversity index, a measure of biodiversity which quantifies how equal the community is numerically. मैं फिर से repeat करती हूँ. Species की evenness refer करती है how close in number each species in an environment is. मतलब अगर जो species किसी भी एक environment में exist करती है वो एक दूसरे के replication के आसपास है क्या. Like for example, you have so many different types of bees for pollination. आप किसी region में आपको red color की भी bees मिल रही है, yellow color की भी bees मिल रही है. Some of them have very small wings, some of them sting a lot. अब अगर आपके पास जितनी ये variety of bees एक area में मिलेगी, इससे आप define करेंगे कि species की evenness क्या है. जब हम लोग ने स्टार्ट करा था तो वी हैड टॉक्ड अबाउट स्पीशीज डाइवर्सिटी और हमने तब क्या कहा था कि स्पीशी की डाइवर्सिटी इज डिटरमिन्ड नॉट ओनली बाय द नंबर ऑफ स्पीशीज विद इन अ बायोलॉजिकल कम्युनिटी बट बाय द स्पीशीज रिचनेस बाय द रिलेटिव अबंडेंस ऑफ इंडिविजुअल्स इन दैट कम्युनिटी. तो आपका जो स्पीशीज अबंडेंस है मतलब फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव से डियर्स तो आपके पास किसी एक जगह पर बार्किंग डियर है कोई कहीं पर आपके पास ब्लैक बक डियर है कहीं पे आपके पास संबल डियर है तो ये जो है डिफरेंट स्पीशीज ऑफ डियर हो गए. तो जितनी ये आपकी स्पीशीज हुई ये रिचनेस ऑफ स्पीशीज हो गई. मतलब देर इज वन स्पीशी कॉल्ड द डियर और इसके इतने डिफरेंट कैटेगरीज हो गए. अगर मान लीजिए कि सिर्फ एक बार्किंग डियर जो आपका बार्किंग डियर है उसी में उसकी बहुत सारी वैरायटी वहां एग्जिस्ट करती है. वन पर्टिकुलर स्पीशीज हैज एन अबंडेंट ऑफ सच डियर्स ऑफ द बार्किंग डियर देन दैट इज कॉल्ड स्पीशीज अबंडेंस. लाइक फॉर एग्जांपल थोड़े दिन पहले ऑन ट्विटर देयर वाज वन ट्विटर वेंट वायरल जहां पे अपने प्राइम मिनिस्टर ने एक ब्लैक बक का पूरा झुंड क्रॉस कर रहा था. दिस वॉज इन वन ऑफ द बायोस्फीयर रिजर्व्स इन गुजरात and he appreciated that. So that black buck is on the verge of extinction. It is now only concentrated in parts of Rajasthan and parts of Gujarat. Black buck again is a kind of a deer aur iski species ka jo huge number jab prime minister ne dekha to he is very happy and they said that about 700 of them existed in that biosphere reserve aur usme se ye 250 ek sath crossover kar rahe the. So that is called species abundance. एंड स्पीशीज रिचनेस क्या होती है अगर ब्लैक बक और आपका बार्किंग डियर दोनों साथ साथ एग्जिस्ट करें एक ही जगह पर तो वो स्पीशीज की रिचनेस होती है. दीज आर कॉन्सेप्ट्स व्हिच आई एम गिविंग यू. इससे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आएगा बट अगर आप ये कॉन्सेप्ट्स यूज करेंगे व्हेन यू यूज दिस टैक्सोनॉमी या वर्ड तो एक तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस चीज के बारे में बात कर रहे हो और उससे आपका आंसर बेहतर होगा. तो सिंपली ये समझ लीजिए कि किसी इकोसिस्टम में बहुत सारी वैरायटी ऑफ स्पीशीज हैं. अगर एक्स वाई जेड बहुत वैरायटी ऑफ स्पीशीज है तो वो स्पीशीज रिच बायोस्फीयर रिजर्व है और अगर एक ही स्पीशीज बहुत लार्ज मात्रा में मिलती है तो वो स्पीशीज अबंडेंस है. फॉर एग्जाम्पल पंजाब हरियाणा एक्चुअली अगर आप थार डेजर्ट को देखिए तो थार डेजर्ट इज नॉट ओनली अ पार्ट ऑफ गुजरात एंड राजस्थान. Punjab and Haryana were also desert areas. How did they become rich? They became rich by irrigation. This is how we humans have changed the biosystems of the world and of our country also. Now today, Punjab and Haryana are called the food bowls, richest production, highest production of wheat and rice for the country only through irrigation. Aur irrigation inke liye humne kaise kiya? हमने इनके लिए भाखड़ा नांगर डैम बना दिया. जो डैम ब्यास पे बना उसके वाटर्स इनके लिए हमने डाइवर्ट करे. तो हाउ मेनी एरियाज वेंट ड्राई बिकॉज ऑफ दीज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स. वन नीड्स टू अंडरस्टैंड दैट सो द डाइवर्सिटी एंड रिचनेस ऑफ वन एरिया एंड दैट टू विच इज कम्प्लीटली ह्यूमन मतलब ह्यूमन इंटरवेंशन की वजह से यहाँ पे ये पौधे उग रहे हैं. ऐसा कहा जा रहा है कि 12 क्रॉप्स there are 12 crops which have become staple to humans and that is because and that is why we are losing on biodiversity in a major way. Agar aap ye dekhiye ek concept aaya monoculture cultivation. What is monoculture cultivation?
मोनोकल्चर कल्टिवेशन इज वेन वी टेंड टू ग्रो ओनली वन क्रॉप ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. दिस इज हैपेंड इन नॉर्थ अमेरिका. वहां पे पटेटो की जो एक क्रॉप होती है उसको बहुत बहुत लंबे अरसे तक पैदा किया जा रहा है और एज अ सिंगल क्रॉप पैदा किया गया. उसकी वजह से पटेटो वॉज ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन इन नॉर्थ अमेरिका. एंड फिर दो वाइल्ड वेराइटीज ऑफ पटेटो को उनसे इंटरमिंगल किया गया, उसके बाद ये क्रॉप थोड़ा स्टेबलाइज हुआ. इसी तरह से कहा जा रहा है दैट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज. नाउ दीज रीजंस व्हिच आई कीप गिविंग यू, प्लीज कीप नोटिंग देम बिकॉज दे विल मेक योर आंसर्स बेटर व्हेन वी टॉक अबाउट द इफेक्ट्स ऑफ सम काइंड ऑफ क्लाइमेट चेंज इन द एनवायरनमेंट व्हिच अफेक्ट्स योर बायोडायवर्सिटी. तो हम लोग चॉकलेट बहुत पसंद से खाते हैं. चॉकलेट का जो मेन इंग्रेडिएंट है which is your cocoa which comes from a tree called the cacao tree. Cacao tree is native to the Ivory Coast in Africa. और इसके single plantation से कह रहे हैं that by the end of the century, 70% of this crop will die on the Ivory Coast. Reason being rising temperatures. Again global warming. Again climate change. इसी तरह से कहा जा रहा है that coffee. Coffee is a native plant of इथोपिया, अगेन अफ्रीका. और यहाँ पर पूरी कॉफी प्लांटेशंस बहुत दिन पहले इन 1900s द कॉफी प्लांटेशंस वर डिस्ट्रॉयड. एंड जब टू वैरायटीज ऑफ वाइल्ड कॉफी, कॉफी अरेबिका ही हम लोग ज्यादा कंज्यूम करते हैं, जब टू वाइल्ड वैरायटीज ऑफ कॉफी को इनसे इंटरमिंगल किया गया, इनके जीन्स को शेयर कराया गया, उसके बाद द कॉफी बिकेम स्टर्डी इनफ to be produced as a single crop here. अगर आप Amazon forests में जाएंगे, Amazon forests में पहले wide areas of forest were cut down because of cultivation of a single crop. What was that? Palm tree. उसके पहले क्या था? Rubber. All these massive productions and engaging in monoculture results in a loss of biodiversity. एक रिपोर्ट UNCTAD की कहती है कि जो एक स्पून आप लेते हैं सॉइल का, उसमें 50,000 डिफरेंट तरीके के बैक्टीरिया हैं, जिनकी मैपिंग भी अभी तक नहीं हो चुकी है. सो दैट इज द काइंड ऑफ बायोडायवर्सिटी दैट वी आर टॉकिंग ऑफ. एंड व्हेन वी से दैट इन अ स्मॉल 15 एकर लैंड ऑफ बोर्नियो वी हैव 700 डिफरेंट स्पीशीज ऑफ ट्रीज, वी आर ऑलमोस्ट सेइंग दैट वी हैव नॉट बीन एबल टू मैप the various genomes that exist on planet Earth. Now taking this further, we are now going to talk about the patterns of biodiversity, जिसमें से मैं बहुत कुछ आपको कर चुकी है, बता चुकी हूँ कि latitudes में अगर आप tropics के बीच में जाएंगे तो आपके biodiversity बढ़ती जाएगी. Tropics के से आप move करेंगे towards the Antarctic Circle or towards the Arctic Circle, which is your 66 degrees north and south of the equator, तो आपकी biodiversity decrease करती जाएगी. For every 166 meter rise, you will have a falling temperature of 1 degree. तो biodiversity थोड़ी थोड़ी, जैसे वेस्टर्न घाट्स में आप देखेंगे, थोड़ी थोड़ी बढ़ती जाती है, पर आप जैसे ही माउंटेन्स की तरफ बढ़ेंगे तो आपकी biodiversity गिरती है. तो there is not a directly proportional relationship between temperature increase or altitude increase so far as biodiversity is concerned. It is a kind of a hyperbola. तो ये इस तरह से आपको देखने को मिलेगा, ये बिल्कुल ऐसे नहीं जा रहा है, it's not going straight like that, it's a hyperbola, which means that कि थोड़े दिन तो बढ़ेगा और उसके बाद फिर वो घटता चला जाता है. We will just keep India for ourselves because now we will take up the Indian ecosystem. तो उसके बारे में आपको हम लोग बताएंगे. Okay, so we come to the biogeographical zones of India and its biodiversity. अब biodiversity में सबसे पहले we will take the Himalayas. Himalayas are the most important. और हिमालयस के थ्री पार्ट्स है, आप लोग ने पढ़ा है, द ग्रेटर हिमालयस, देन द मिडिल हिमालयस एंड द लोअर हिमालयस. तो वी आर टॉकिंग अबाउट हिमाद्री, देन हिमाचल एंड देन शिवालिक. आर यू अवेयर अबाउट दिस कि थ्री आपके थ्री टाइप्स ऑफ हिमालयस हैं,
जो हाईएस्ट है उसमें आपका ये आता है, आपका माउंट एवरेस्ट आता है, आपका काराकोरम रेंज आता है. एंड व्हेन वी टॉकिंग गोइंग टू टॉक अबाउट द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, यहाँ पर मैं आपको कंट्रीज के नाम बाद में बताऊंगी, बट हिमालय एज सच आर अ होल, वी शेयर द हिमालयन वॉल विथ पाकिस्तान, विथ चाइना, विथ नेपाल एंड टूवर्ड्स दिस साइड विथ म्यांमार. तो मैं इन सब के बारे में एक संग बोल रही हूँ. कलेक्टिवली आपकी जो ये पूरी रेंज ऑफ नॉर्दर्न हिमालयाज है, इसमें आपके हाईएस्ट रेंज है माउंट एवरेस्ट, K2, काराकोरम, देन यू हैव नंदा देवी पीक, ऑल कमिंग इन द ग्रेटर हिमालयाज. उसके बाद आपके मिडिल हिमालयाज आते हैं. मिडिल हिमालयाज आर योर हिमाचल, ये कॉल जो हिमाचल का एरिया है आपका, और फिर आपके शिवालिक रेंज जो सबसे कमजोर आपके हिमालयाज माने जाते हैं. आपके जो हाईएस्ट हिमालयाज है उसी से आपके सारी रिवर सिस्टम्स ओरिजिनेट करते हैं, आपके बहुत सारे रिलीजियस हॉटस्पॉट्स या लाइक योर अमरनाथ, योर बद्रीनाथ, योर केदारनाथ आर ऑल सिचुएटेड इन द हिमालयाज. तो एक इंडिया का इकोसिस्टम है विच इज कॉल्ड द ट्रांस हिमालयन जोन. इसमें तीन लेयर्स हैं, आउटर, मिडिल एंड लोअर हिमालयस, और तीनों की वेजिटेशन फर्क है. उसके बाद वी विल टॉक ऑफ द डेजर्ट विच इज द थार डेजर्ट. थार डेजर्ट अ पार्ट ऑफ राजस्थान, अ पार्ट ऑफ गुजरात, एंड हियर द इकोसिस्टम्स आर वेरी वेरी डिफरेंट. फिर हम सेमी एरिड एरियाज की बात करेंगे. जो सेमी एरिड हमारा जोन है कंट्री का, विच इज इनसाइड टुवर्ड्स द लिटिल एज वी मूव टुवर्ड्स फ्रॉम द वेस्टर्न घाट टुवर्ड्स द प्लेन, दिस इज कॉल्ड द सेमी एरिड रीजन. वी हैव द वेस्टर्न घाट्स पर से, वी हैव द डेक्कन पेनिनसुला, द गैंजेटिक प्लेन एंड द नॉर्थ ईस्ट पार्ट ऑफ द कंट्री. दिस नॉर्थ ईस्ट पार्ट इज बायो, इन टर्म्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इज रिचर देन द वेस्टर्न पार्ट. तो ईस्टर्न हिमालयस ज्यादा रिच है एज कंपेयर टू वेस्टर्न हिमालयस. उसका रीजन आप जानते हैं, क्योंकि ये जो बे ऑफ बंगाल की मॉनसून है, दिस बे ऑफ बंगाल मॉनसून विच स्ट्राइक्स दिस एरिया हियर, इफ यू थिंक ऑफ इट, दिस इज योर नॉर्थ ईस्ट, इज मच हेवियर देन दैट विच स्ट्राइक्स द वेस्टर्न घाट. रीजन, the reason is the bay of bengal is a warmer sea, it's a tropical sea as compared to the arabian sea. aur abhi jo hum log last time aapko bata rahe the ki jo hamara cloud burst ho raha hai wo kyun ho raha hai, kyunki ab arabian sea is warming up, to tropical cyclones yahan par ab originate zyada ho rahe hain, jabki traditionally bay of bengal mein hua karte the. this is the climate change that we are saying because of which we are having cloud burst and we are having flash floods. आई डोंट नो आप लोगों ने अभी देखा था कि नहीं ट्विटर पे, बट लास्ट वीक इन जम्मू एंड कश्मीर देयर वाज अ क्लाउड बर्स्ट एंड 60 पीपल लॉस्ट देयर लाइव्स इन जम्मू इन एंड अराउंड दैट एरिया बिकॉज ऑफ अ क्लाउड बर्स्ट. आई हैव अ स्क्रीनशॉट ऑफ दैट, आई विल पुट ऑन योर पेज, आप उसको देखिएगा. नाउ यू आर गोइंग टू श्योरली गेट अ क्वेश्चन ऑन दैट, आई एम वेरी कन्विंस्ड, बट लेट्स सी. अब ये आपकी बे ऑफ बंगाल है, ये ज्यादा पानी इसलिए लेके जाती है, ये मानसून आपकी, द मानसून का कमिंग फ्रॉम हियर. They get divided, this side, here they pick up the moisture and then shed it. Because of the Himalayas, they do not cross over. And what comes in the rain shadow area? China ka kaun sa hissa aata hai? The plateau of Tibet. Tibet kehta hai, main China ka hissa hoon nahi, but for all practical purposes, it has been occupied by China. So the rain shadow area for the Himalayas, for our monsoon winds, is the plateau of Tibet. So plateau of Tibet mein, आपकी जो भी वेजिटेशन है वो इधर से बहुत फर्क होगी. अगर आप 9-10 क्लास की ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो यहाँ पे जो डाइवर्सिटी या जो वेजिटेशन एग्जिस्ट करता है उसको समझने में आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा. आई विल जस्ट गिव यू अ फ्यू वर्ड्स ऑफ द फ्लोरा एंड फ्यू वर्ड्स ऑफ द फौना. फ्लोरा आपके प्लांट्स हो गए एंड फौना आपका एनिमल किंगडम हो गया, तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगी, सो दैट यू जस्ट हैव एन आइडिया. आई विल नॉट गो इनटू द डिटेल्स ऑफ इट बिकॉज इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम एंड टू बिकॉज इट विल बी रेपिटेशन. आप उसको ज्योग्राफी में ऑलरेडी पढ़ेंगे. सो वी गो वन बाय वन एंड देन वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट द आइलैंड्स. तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स. अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स आर कंसिडर्ड, और मैं यहीं से शुरू कर रही हूँ आपके लिए, क्योंकि इन टर्म्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी इंडिया के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है. एक क्वेश्चन
कहीं पर पूछा गया कि विच इज द मोस्ट रिच बायोडाइवर्सिटी स्टेट इन इंडिया. तो किसी ने अंडमान निकोबार लिखा है ना, अंडमान निकोबार इज नॉट अ स्टेट, अंडमान निकोबार इज अ यूनियन टेरिटरी. सो यू हैव टू क्वालिफाई, यू क्वालिफाई द सर्विसेज, देन यू हैव दैट इग्नू वाला, इग्मैट वाला आपका जो होता है उसमें अंडमान निकोबार आता है अलॉन्ग विथ चंडीगढ़ एंड दिल्ली, दैट इज द एरिया विच इज देन एडमिनिस्टर्ड. So Andaman Nicobar will not be the richest the state with the richest biodiversity. It will be Madhya Pradesh. But agar area puchenge, to aap Andaman Nicobar keh sakte. And why Andaman Nicobar becomes important? Kyunki jo 34 hotspots kahe ja rahe hain, aur hotspots ka concept main aapko detail mein bataungi, because in my perception that is more important. Jo wo 34 hotspots kahe ja rahe hain, उसमें से 4 हॉटस्पॉट्स आर अ पार्ट ऑफ आर कंट्री, तब वो इंडिया को बिलोंग करते हैं. अब हॉटस्पॉट का परिभाषा क्या है एंड व्हाई डू दे बिकम इंपॉर्टेंट, दैट वी विल डिस्कस आफ्टर आई हैव टोल्ड यू द इकोसिस्टम्स व्हिच एग्जिस्ट इन इंडिया. सो वी आर सेइंग दैट देयर आर 10 इकोसिस्टम्स, डिफरेंट इकोसिस्टम्स व्हिच एग्जिस्ट इन इंडिया. और जब मैंने शुरुआत में आपको पढ़ाना शुरू किया था तो आई टोल्ड यू दैट देयर आर 17 बायोस्फीयर्स which exist on planet Earth. और वो 17 biospheres आपको almost $33 trillion annually cost करते हैं, but अब आप उसका आंकड़ा natural economics में लगाते हैं, since we are not able to measure कि कितना, how much we are getting from the environment, from our surroundings. So first we will go into the Andaman and Nicobar group of islands. Andaman and Nicobar come near the tropics. They are a part of the Bay of Bengal. So, and the Lakshadweep is in the Arabian Sea. Yehi teen hamare paas islands hai. Andaman Nicobar in the Bay of Bengal and Lakshadweep in the Arabian Sea. Andaman Nicobar are 348 north-south oriented islands. The zone possesses a unique kind of plant and animal life with a high degree of endemism. अब ये पढ़िया, एंडेमिज्म. एंडेमिज्म इज इसेंशियल टू हॉटस्पॉट. एंडेमिज्म का मतलब क्या होता है कि ये जो स्पीशीज है वो यूनिक है इस इकोसिस्टम की, सिर्फ यही मिलती है, कहीं और नहीं मिलती. तो अगर आप इसको, एंड इट इज बीन सेड that at the top of this chain of extinction, there is only one person who's responsible for the sixth mass extinction, and who's that? Humans. We as humans, with our voracious capacity to eat everything, to consume everything. हम लोग क्या हो चुके हैं? Complete consumers हो चुके हैं. And what are we eating into? The environment. You should always understand that even as person X, you are eating into your environment. आप यहाँ पर air breathe कर रहे हैं, यहाँ से आप water ले रहे हैं, यहाँ से आप food ले रहे हैं, यहाँ पे आप अपने surroundings में construction कर रहे हैं, नीचे आप road बना रहे हैं. All these you are doing yourself. So you are the voracious predator. Predator क्यों? आप कुछ contribute नहीं कर रहे हैं. Why, if even if you reproduce, you're only putting pressure of population on the earth. And it is said that if we are the way we are living, we will need more 1.56 times of this earth to just survive the next century, the rate at which we are increasing. And then there's a lot of halla, and because you're in Allahabad, to aapke government ne ek population bill laya hai. I hope you all have read about it. Ki wo population bill implement hona chahiye ke nahi hona chahiye. And क्यों नहीं implement होना चाहिए? Now we becoming equivalent to China if you do that. Okay, that's a different part and a different debate altogether. What I'm trying to tell you is that the sixth extinction comes because we have a tendency to consume more, and that is why, because in this symbiotic relationship, हर जगह एक environment exists करता है. अगर मैं आपको बात करूँगी कि हमारी कोई भी, for example आप economics ले लीजिए. If you're talking about demand and supply exclusively cannot exist. They exist in the environment of a market. कोई market होती है तब उसमें demand supply आता है.
सेम वे आप चाहे कहीं भी रहेंगे आपको कुछ सराउंड करता रहेगा बिकॉज दैट इज हाउ द अर्थ हैज बीन मेड एंड इट हैज एग्जिस्टेड ओवर ऑल दीज इयर्स विदाउट रीचिंग द लेवल एट विच वी हैव ब्रॉट इट फॉर एक्सट्रीम इट्स अ काइंड ऑफ अ क्राइसिस वेयर वी आर नाउ थिंकिंग ओनली टर्म्स ऑफ 2050 तक हमको ये काम कर लेना है हमको 2050 तक अपने सारी स्पीशीज को कंट्रोल कर लेना है हमें वाटर को पूरा क्लीन कर लेना है हमें अपनी बायोडायवर्सिटी प्रिजर्व कर लेना है दैट इज हाउ द यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन ऑन बायोडायवर्सिटी इज टॉकिंग एट द प्रेजेंट टाइम बट 2050 इज अ यूटोपिया बिकॉज वी डोंट नो द रेट एट विच वी आर गोइंग वी आर गोइंग टू डू एनीथिंग अबाउट इट आपने सुना होगा जब एमनेस्टी इंटरनेशनल देयर वाज दैट ह्यूमन डेवलपमेंटल इंडेक्स जिसमें इंडिया कुछ नीचे गिर गई थी एंड इट वाज सेड दैट इट हैड बिकम इवन वर्स देन बांग्लादेश Then what was the reaction of our country? The reaction of our country was कि जो international community which is called the Amnesty International वो जो है वो एक बहुत बड़ी defaulter है ऐसा हमारी government ने उसको declare किया and after that what did it say? It said that because it's a defaulting party and that because it has some foreign accounts therefore we do not recognize Amnesty International. So what are we saying? We are saying कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में जो इंडिया को प्लेस दी गई वो गलत है या सही इज अ डिफरेंट इशू वॉट वी आर ट्राइंग टू पॉइंट आउट इज दैट द एजेंसी विच वॉज इन्वॉल्व इन प्रोजेक्टिंग इंडिया ऑन अ लोअर लेवल ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इज इनकरेक्ट इज बोगस एंड वी कैनॉट रिलाय ऑन दैट दैट इज नॉट हाउ यू आर गोइंग टू डील विद द प्रॉब्लम ऑफ बायोडायवर्सिटी This cannot be a part of your question, but this has to be a part of your thinking when you write your answer. जब आप सोचें कि आप अपने environment को कैसे conserve करेंगे, आप कहीं से उठते हैं तो बत्ती पंखे हम कभी बंद नहीं करते, because we think electricity हरदम के लिए. हम कभी ये सोचते हैं पानी पीते वक्त हम एक bottle में से इतना पानी छोड़ देते हैं, तो why we don't use the full bottle of water? Because we never think कि this water is going to be useful to our next generation. And that is where we get the concept of sustainable development. So biodiversity per se आपको static information दे रहा है earth के बारे में. और जब आप इसके conservation की बात करेंगे, then you will be talking of steps of how we are going to control this process of extinction, which is taking place very fast. So Andaman and Nicobar Islands में there is a high degree of endemism. Endemism means They contain species of plants and animals which are just exclusive to those islands. They are not available anywhere else. अब अंडमान में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की कैनोपी है फिर यूकलिप आपके पास इन पे एपिफिटिक वेजिटेशन है एपिफाइट्स क्या होते हैं एपिफाइट्स आर दोज प्लांट्स जिनके रूट्स वाटर के ऊपर होते हैं सो दैट दे कैन ब्रीथ और ये क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं बिकॉज इनके रूट्स होल्ड करते हैं सॉइल को और आपकी जो सुनामी होती है या हाई टाइडल वेव्स होती हैं या स्टॉर्म्स होते हैं उसको एब्जॉर्ब करने की सी वाटर को रोकने की उसके लेवल को ना राइज होने दें इस तरह की इनकी इनकी प्रक्रिया होती है इसलिए एपिफिटिक प्लांट्स इन कोस्टल एरियाज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड व्हेन वी डू ड्रेजिंग ऑफ सैंड इन कोस्टल एरियाज वी आर हार्मिंग सच एपिफाइट्स विच अकर नियर द सीशोर अब नॉर्थ निकोबार आइलैंड में आपके पास फॉरेस्ट हैं जिसका डोमिनेंट वेजिटेशन इज एवरग्रीन फॉरेस्ट एंड इफ यू कम टू लक्षद्वीप तो लक्षद्वीप में आइलैंड में आपको ज्यादा करके बनाना प्लांट मिलेगा कोलकासिया मिलेगा चंबू मिलेगा ब्रेड फ्रूट मिलेगा एंड श्रब्स इफ यू लुक एट द एनिमल्स इन अंडमान यू हैव द अंडमान विच इज कॉल्ड द वुड द अंडमान वुड पिजन नेटिव टू अंडमान यू हैव द नारकोडम Hornbill bird. You have the Andaman scoop owl and the blue-eared kingfisher. They are wild boars, elephants, and various species of sea turtle. जब आप hotspot की बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि there are so many species which are on the verge of extinction in the Nicobar Islands. और लक्षद्वीप की marine life is very rich. यहाँ पे आपको common and clean vertebrates, cattle and poultry मिलती है. और मोलस्कस फॉर्म में आपको रीफ मिलती है द ग्रेट बैरियर रीफ इन ऑस्ट्रेलिया इफ यू गो टू ऑस्ट्रेलिया बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज बिकॉज ऑफ द राइज इन टेम्परेचर ऑल्सो माइनिंग इन द सीज
is resulted in great portions of the coral reef being dead. Mollusks are responsible for the growth of coral reefs under the sea. And because of the rising temperatures, these mollusks are dying and the coral reef is becoming dead. यहाँ पे क्रैब मिलता है जैसे द हर्मिट क्रैब एंड देयर इज कलरफुल कॉरल फिश पैरट फिश बटरफ्लाई फिश एंड सर्जन फिश विच आर फाउंड इन प्लेंटी इन द लक्षद्वीप आइलैंड्स. और व्हेन वी टॉक ऑफ द कोस्ट, अब आप कोरोमैंडल कोस्ट इधर आ जाइए, इधर आप आ जाइए अरेबियन सी की तरह महाराष्ट्र कोंकण कोस्ट देखिए. तो इंडिया हैज अ वास्ट कोरल स्ट्रेच ऑफ अबाउट 5,600 and 89 kilometers on the west Arabian Sea hai, which washes the shore of Gujarat and Maharashtra, Goa and Karnataka. East side mein Bay of Bengal hai aur yahan pe aapko kya milta hai? Sundarbans in West Bengal. Sundarbans are considered, sometimes they say there are 34 hotspots in the world and sometimes they say certain statistics say 36. Jab wo 36 kehte hain to usme wo Sundarbans bhi India ke include karte hain. और सुंदरबंस को होना भी चाहिए एज अ पार्ट ऑफ द हॉटस्पॉट. और सुंदरबंस आर द ग्रेट एरिया ऑफ डेल्टा ऑफ द गंगा एंड द ब्रह्मपुत्र. तो इस एरिया में आपको बहुत तरह की मरीन लाइफ मिलती है. यू ऑल्सो फाइंड द सुंदरबन टाइगर्स विच आर देयर. तो यहाँ पे कौन कौन से फ्लोरा है आपका? मैनग्रोव्स है, बीचेस है, मड फ्लैट है एंड मरीन एंजियोस्पियम पास्चर्स. फौना में आपके पास कोस्टल वाइल्ड लाइफ स्पीशीज है जैसे डॉल्फिन है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, ऑलिव रिडली टर्टल्स हैं. दीज आर फाउंड इन ओरिसा, वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन एंड दे हैव बीन कंजर्व्ड फॉर डिफरेंट रीजंस और इनके लिए एक अलग से पार्क है. फिर वहां पे है लेदर एंड लॉगर हेड सी टर्टल्स, फिर एस्टुरीन टर्टल, द बातुगुआर बस्कर ऑफ द सुंदरबंस एंड द सॉफ्ट शेल एस्टुरीन टर्टल्स. मतलब वेरियस वैरायटीज ऑफ टर्टल्स एंड क्रैब्स आपको इन एरियाज में मिलते हैं. फिर मॉनिटर लिजर्ड मिलती है, मंकीज मिलते हैं एंड द सुंदरबन टाइगर. सो वी हैव टॉक्ड अबाउट इंडियाज कोस्टल रीजन, वी हैव टॉक्ड अबाउट इंडियाज आइलैंड्स, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट नॉर्थ ईस्ट इंडिया. नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अगेन इट बिकम्स अ पार्ट ऑफ द अनदर हॉटस्पॉट विच इज द इंडो मलेन एरिया. अब इंडो मलेन प्लेटो में आपका क्या आता है? आपका बर्मा आ जाता है, आपका इंडोनेशिया आ जाता है, आपका बोर्नियो आ जाता है एंड सुमात्रा. ऑल दीज एरियाज आर पार्ट ऑफ द इंडो मलाया हॉटस्पॉट. तो जो ये जो इंडो मलाया हॉटस्पॉट है उसका ही फ्लोरा फौना आपको नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिलता है. एंड द ब्रह्मपुत्र वैली कंटेन्स यूनिक नेचुरल वेजिटेशन ऑफ स्वॉम्स, ग्रासलैंड्स, वुडलैंड्स एंड फॉरेस्ट. और फौना में आपके पास यहाँ पे द वन हॉर्न राइनोसेरस है जिस इज ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन. यू हैव बफलोज, यू हैव स्वॉर्म डियर, यू हैव अ हॉग डियर, यू हैव अ पिग्मी हॉग, यू हैव अ हिस्पिड हेयर, ऑल नेटिव टू द नॉर्थ ईस्ट. इसके सब कॉन्टिनेंट में वॉटर फाउल एंड अदर बर्ड्स विच ट्रेवल बिटवीन दिस सब कॉन्टिनेंट एंड साइबीरिया एंड चाइना are to be found in the northeast. So we talked about three ecosystems in India. One is the northeast, one is the islands, and one is the coastal region. Now we come to the western ghats. Western ghats are our tropical evergreen forest regions of India. About 2/3 of the plant in the western ghats are endemic, meaning native to that region. Iske flora mein aapko tropical evergreen deciduous forests milte hain, स्क्रब जंगल मिलता है, रेनफॉल सवाना मिलती है, पीट बॉग्स मिलता है और मिरिस्टिकिया मिलता है. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब देयर इज अ स्पीशीज रिचनेस इन द वेस्टर्न घाट्स. व्हेन यू विल राइट द वेस्टर्न घाट्स हैव अ स्पीशीज रिचनेस एंड ऑल्सो स्पीशीज अबंडेंस. रिचनेस है बिकॉज ऑफ द वराइटी ऑफ स्पीशीज विच आर देयर एंड अबंडेंस बिकॉज एक स्पीशीज भी बहुत ज्यादा मात्रा में यहाँ मिल रही है. अब प्राइमेट्स, यहाँ पे आपको हर तरह के जानवर मिल रहे हैं. प्राइमेट्स, रोडेंट्स, स्क्विरल्स, उनंगुटान, कार्निवोर्स और हॉर्नबिल भी मिल रहा है आपको. प्राइमेट्स में आपका नीलगिरी लंगूर है, द लायन टेक मकाक है, रोडेंट्स है,
स्क्विरल्स है, कार्निवोर्स में आपका मालाबार सिवर्ट है, रस्टी स्पॉटेड कैट है, ओरंगुटान आपको नीलगिरी हिल्स में मिलता है, एंड हॉर्नबिल इज अ बर्ड विच यू फाइंड इन दिस एरिया. वी कम टू द डेक्कन पेनिनसुला विच इज योर एरिया विच वॉज वेरी रिच इन वॉल्केनिक एक्टिविटी फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, एंड यू हैव द ब्लैक सॉइल हियर विच इज नाउ बींग एक्सक्लूसिवली यूज फॉर कॉटन. तो जो इंडिया की बायोडायवर्सिटी है वो सबसे ज्यादा किस चीज से अफेक्ट हो रही है? इट इज बींग अफेक्टेड बाय ओवर पॉपुलेशन. बिकॉज ऑफ द ओवर पॉपुलेशन वास्ट एरियाज ऑफ फॉरेस्ट आर बींग क्लियर्ड फॉर द पर्पस ऑफ वेजिटेशन और ग्रोथ ऑफ क्रॉप्स. आप इतने सारे क्रॉपिंग पैटर्न लगाते हैं कि पूरे साल आप अपने क्रॉप की फील्ड में एक वीड भी उगने नहीं देते. It is said that these weeds are important for biodiversity because they maintain a chain which you call the eutrophication chain or nitrogen fixation chain in the soil. They make the soil rich. But हम क्या करते हैं, हम जब वीड उगाते हैं तो हम देखते हैं कि इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी वीड नहीं आना चाहिए. हम वीड को निकाल के फेंकते हैं. हम एक ही जगह में different types of crops लगाते हैं. So because of our cultivation pattern, because of excessive use of pesticide, and why are we cultivating more? We are cultivating more because we need food for the population of India. And then on top of that, we have the farm bill also. And we need the subsidy also. So I don't know how much we need, but we keep wanting to need. And that is why we are having this biodiversity crisis. And you've had to learn such a big chapter for civil services. That is also there. ओके, सो कमिंग टू द डेक्कन पेनिनसुला. डेक्कन पेनिनसुला आपका सबसे बड़ा एरिया ऑक्यूपाई करता है इंडिया में. इट इज 1421,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया. इसमें आपका कौन सी एरिया आती है? मध्य प्रदेश आता है, महाराष्ट्र आता है और उड़ीसा आता है. द जोन हैज डेसीड्यूअस फॉरेस्ट, डिग्रेडेड श्रबलैंड एंड ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट. और इसका फौना में आपके पास क्या आ जाता है? चीतल, सांभर, नील गाय, चौसिंघा, बाकिंग डियर, द गॉड, ब्लैक बक, एलिफेंट स्पेशली इन बिहार उड़ीसा एरिया एंड वाइल्ड बफलो इन उड़ीसा, एमपी एंड महाराष्ट्र. इस एरिया में ये सारी चीजें आ जाती हैं. कम टू द गैंजेटिक प्लेन. समझो गैंजेटिक प्लेन में अब आपके पास कोई बायोडायवर्सिटी तो रह नहीं गई. आप इलाहाबाद में देख रहे हैं, आप तो पूरा का पूरा वी कॉल द कछार एरिया. वहां पे तो सिर्फ आप एग्रीकल्चर ही में इंडल्ज करते, तो कोई ना कोई आप क्रॉप हर समय उगाते ही रहते. आई एम नॉट डिग्रेडिंग द फैक्ट दैट देयर आर अ लॉट ऑफ पीपल हु गेट देयर लाइवलीहुड फ्रॉम फार्मिंग. आई एम नॉट सेइंग दैट विदाउट एग्रीकल्चर वी कैन सर्वाइव, बट वी कैन श्योरली peg the numbers which are to be fed. And please, when you examine the population bill, look at it in that light. When people say that it is because of X, Y, Z reason, that it is aimed at a community, that from a process of democracy, we are going towards what is called communism of China, it is an incorrect statement. All that we are trying to say in the population bill is, we have been trying to be a welfare state. But it's not working. How much of subsidy? And the subsidy is the taxpayer's money. Subsidy अपने आप से कोई government नहीं पैदा कर सकती. जो हम और आप tax pay करते हैं उसी से subsidy आती है. तो जो subsidy हम provide कर रहे हैं आपको control से चावल दाल दे के, उसके ऊपर limit क्यों नहीं लगाई जाए एक family को maintain करने के लिए? Why should we have more children? If there are more than two, we will not give you the subsidy. There is nothing which makes you an autocratic state if you take a stand. It only says welfare of the state is dependent upon the kind of lifestyle that you are going to lead. This is your consumption pattern, and because of the earth, we are limited in our consumption pattern, and we cannot support the big families that you want to indulge in, because every pair of legs or the carbon footprint that we put on this earth is adding pressure to the earth. जब मैं आपको बता रही थी कि 97% the earth is now populated by humans,
एंड देयर लाइफ स्टॉक, जिस लाइफ स्टॉक में सिर्फ 5 तरह के एनिमल्स हैं, ओनली 3% ऑफ वाइल्ड एनिमल्स आर लेफ्ट. तो जब आप टीवी चलाते हैं और वाइल्ड एनिमल को देखते हैं तो वही सिर्फ आपके लिए बायोडाइवर्सिटी अब हो गया. Whereas in reality, the earth was full of wildlife. And this wildlife is as important for our existence today as it was some 10,000 years ago when we started this species transfer. Species transfer kya hota hai? We as humans have carried a particular species from here to another country. Jaise coffee hamare yahan hi paida hoti thi. हम उसको इथोपिया से लेके आए, हमने उसको यहाँ लगाया, बहुत अच्छे से लग गई. अब हम सिर्फ कॉफी प्लांटेशन कर रहे हैं कर्नाटक में, अब कॉफी प्लांटेशन कर रहे हैं, उससे हम डिग्रेडेशन कर रहे हैं अपने हिल स्लोप्स का. टी इज नेटिव टू चाइना, हम टी वहां से लेके आए, टी बहुत अच्छे से उग रही है. बट देन एट वन पॉइंट ऑफ टाइम चाइना वॉज इज अ पार्ट ऑफ दिस सब कॉन्टिनेंट, सो एटलीस्ट एशिया तक लिमिटेड है. बट वेन वी क्रॉस ट्रांसफर स्पीशीज देर इज मैस एक्सटिंक्शन ऑफ द स्पीशीज because they do not know ki kis environment mein what is the kind of antibodies we need to survive. For example, we keep blaming a particular country for the coronavirus. Now corona is a virus and it is said that as biodiversity decreases, our vulnerability or exposure to such viruses, to such parasites will increase over a period of time. So keep that in mind. Coming back to the Deccan Peninsula, अब coming back to the Gangetic Plain. यहाँ पे हमने कुछ नहीं छोड़ा है, तो अब यहाँ पे थोड़े बहुत grasslands बचे हैं, alluvial plain है, और यहाँ पर forests have been replaced with intensive agriculture. तो forest जो deciduous forest trees थे, oak, साल, teak, ये सारे trees replace हो गए हैं, और हम सिर्फ अब यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन करते हैं ऑफ वीट एंड राइस एंड सम बिट ऑफ पल्सेस. इसमें सॉल्ट सिलेक्ट पॉपुलेशन में आपको नील गाय मिलती है, थोड़े बहुत ब्लैक बट मिल जाते हैं, थोड़े चिंकारा मिल जाता है, अपने जो फ्रेश वाटर्स है वहां पे थोड़े क्रोकोडाइल मिल जाते हैं, मगर मिल जाता है, घड़ियाल थोड़े मिल जाते हैं. देर इज सम कम्युनिटी ऑफ टर्टल्स एंड डॉल्फिन्स ऑल्सो विच आर एंडेमिक टू द रीजन. नाउ वी कम टू द डेजर्ट. The Thar Desert, which is located in Gujarat and West Rajasthan, I already told you, Punjab, Haryana were a part of it, but now we have said that they know that because of irrigation, we have changed the pattern of vegetation for Punjab and Haryana. And so these areas have ecological adaptations of the plants. यहाँ की natural vegetation क्या है? Tropical thorn forest है, ट्रॉपिकल ड्राई डेसुडियस फॉरेस्ट है, सैंडी डेजर्ट है एंड सीजनल सॉल्ट है, मार्शेज हैं और मैंग्रोव्स हैं. टिपिकल श्रब्स भी यहाँ पे होते हैं एंड इसको आप लिखिए प्रोसोपिस सिनेरियस, इसको लिख देते हैं आपके लिए, आपको स्पेलिंग इसकी नहीं आ पाएगी. सिनेरिया एंड सल्वाडोर, ये यहाँ के कॉमन टाइप ऑफ ट्रीज हैं इंडियन डेजर्ट के. और यहाँ पे आपको ब्लैक बक, गजेला, डेजर्ट पॉक, डेजर्ट कैट, द इंडियन बास्टर, ये सारे यहाँ के नेटिव हैं. सेमी एरिड आपका आता है, सेमी एरिड इज अबाउट 508,000 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ इंडिया और 15% ऑफ द टोटल एरिया ऑफ द कंट्री इज अंडर द सेमी एरिड इकोसिस्टम. ये आपको थोड़ा थोड़ा वेस्ट एशिया में मिलता है, पाकिस्तान, ईरान, मिडिल ईस्ट एंड नॉर्दर्न अफ्रीका के की तरह का इकोसिस्टम आपको यहाँ पे मिलता है. यहाँ पे ग्रास की सेवरल स्पीशीज हैं और थोड़े बहुत श्रब्स हैं. नेचुरल वेजिटेशन इज ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट, दे आर मैंग्रोव्स इन द एक्सट्रीम नॉर्थ एंड फौना कंसिस्ट ऑफ लार्ज हर्बीवर्स लाइक द ब्लैक बक, द चौसिंगा, गजेला, नीलगाय. और इसी में आपका लायन भी आता है जो कि आपको अब गिर फॉरेस्ट में सिर्फ मिलता है और कहीं नहीं मिलता.
फाइनली वी विल टॉक अबाउट द हिमालयस. तो पहले हम हिमाद्री की बात करते हैं, द आउटर हिमालयस. हिमाद्री में आपका लद्दाख, लाहौल स्पीति एरिया आता है. यहाँ पे स्पार्स एल्पाइन आपको स्टेप टाइप ऑफ वेजिटेशन मिलती है. और यहाँ पे आपको वाइल्ड याक मिलेगा, टिबेटन एस मिलेगा, टिबेटन गजेला मिलेगा और टिबेटन एंटलोप मिलेगा. यहाँ पे एक बहुत ही ब्यूटिफुल नेटिव बर्ड है जिसको कहते हैं द ब्लैक नेक्ड क्रेन. This is also found in this area. And the other Himalayas, which includes the middle, which is your Himachal Himalaya and the Shivaliks. इस area में आपको mixed deciduous forest मिलेगा. यहाँ पे maples मिलेंगे, walnut मिलेगा, oak मिलेगा, variety of conifers मिलेगा, थोड़ी बहुत scrub vegetation मिलेगी. और animals में आपको यहाँ पे hungal मिलेगा, Kashmir stag जिसको आप कहते हैं hungal. और फिर इसके बाद snow leopard, इंडियन rhinoceros एंड clouded leopard. These आर फाउंड इन दीज regions. तो एक ट्रांस हिमालय हो गया, एक हिमालय हो गया, द डेजर्ट हो गया, सेमी एरिड हो गया, वेस्टर्न घाट्स हो गए, डेकन पेनिनसुला हो गया, गैंजेटिक प्लेन हो गए, द कोस्टल regions हो गया, द islands हो गए. सो दीज आर योर 10 ecosystems which exist in our country, which is India. अब ये 10 ecosystems आप अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ भी शेयर करते हैं. तो जो वेस्टर्न घाट्स है वो भी आप शेयर करते हैं दूसरी कंट्री, इस तरह की वेजिटेशन आप दूसरी कंट्री के साथ शेयर करते हैं. जो आपका नॉर्थ ईस्ट का एरिया है उस भी उसकी वेजिटेशन भी आप नेबरिंग कंट्रीज के साथ शेयर कर रहे हैं. एंड द सेम इज ट्रू फॉर द हिमालयस. व्हाई आई एम सेइंग दिस नाउ इज बिकॉज वी आर गोइंग टू कम टू द फाइनल पार्ट ऑफ आवर लेक्चर टुडे, व्हिच इज द बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स. अब जैसे आपके एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को बनाया है, वैसे ही आपके जो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, इसको बनाने के लिए एक दूसरी एनजीओ है, विच इज कॉल्ड कॉन्जर्वेशन इंटरनेशनल. इट्स कॉल्ड कॉन्जर्वेशन Conservation International ने, its headquarters is located at Crystal City in Virginia, North America. और इसके mission is to spotlight and secure the critical benefits to nature which is to be provided by humanity. अब Conservation International ने 1989 में, there was a person by the name of Norman मायर्स, जो नॉर्मन मायर्स है, इन्होंने एक कॉन्सेप्ट को बनाया जिसको इन्होंने उस समय कहा कि दीज आर द हॉटस्पॉट्स ऑफ द वर्ल्ड. अब दिस कॉन्सेप्ट वाज ब्रॉट फॉरवर्ड बाय कंजर्वेशन इंटरनेशनल, हु देन अडॉप्टेड द आइडिया एंड केम अप विद 34 हॉटस्पॉट्स. जब नॉर्मन मायर्स ने ये पेपर लिखा था तो उस समय उन्होंने 18 हॉटस्पॉट्स ऐसे बताए थे. और जब कंजर्वेशन इंटरनेशनल ने फिर से अपना सर्वे किया तो दे केम अप विद 34 हॉटस्पॉट्स. हॉटस्पॉट्स एंड व्हाट आर हॉटस्पॉट्स? हॉटस्पॉट्स आर एरियाज दैट आर एक्सट्रीमली रिच इन स्पीशीज. सो देयर इज स्पीशीज रिचनेस इन अ हॉटस्पॉट एरिया ऑफ बायोडायवर्सिटी एंड हाई एंडेमिज्म, मीनिंग नेटिव स्पीशीज वहां पे बहुत ज्यादा है जो कि किसी और देश में और किसी और इकोसिस्टम में नहीं मिलती है. एंड दे आर अंडर कॉन्स्टेंट थ्रेट. सो व्हाट इज द कॉन्सेप्ट? देयर आर टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ हॉटस्पॉट्स व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. व्हाट आर द टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ हॉटस्पॉट्स व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड? वन इज योर एंडेमिज्म. That is that there is a level of species richness. एक तो आपकी species richness हो गई, दूसरा native to or does not exist anywhere else.
concept of a hotspot. Which is the second concept? Second concept is of threat. These hotspots are now on the verge of extinction, and in some parts, less than 30% of the biodiversity reserve is left. So, जो इस रेंज में आते हैं उन रीजन्स को हॉटस्पॉट कहा जाता है फॉर द पर्पस ऑफ कंजर्वेशन. वर्ल्ड को इन एरियाज पे ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना चाहिए ताकि हम इनको कंजर्व कर सके. सो द हॉटस्पॉट्स आर एरियाज विच आर रिच इन स्पीशीज विच आर हाई इन एंडेमिज्म एंड आर अंडर कॉन्स्टेंट थ्रेट. सो द कॉन्सेप्ट ऑफ रिचनेस, the concept of endemism and the concept of threat. Three things. Phir, like I told you, Myers ne 1989 mein 18 identify kiye the aur ab hamare paas 34 ho chuke. Around the world, interestingly, these areas contain nearly 50,000, I repeat, 50,000 endemic plant species or 20% of the world's plant species in just about 7,46,000 square kilometers. तो आपके 7,46,000 square kilometers में 7,46,000 square kilometers में आपको 50,000 endemic species मिल रही है, which is almost 20% of the world's population of plant species. To qualify as a biodiversity hotspot, a region must meet two strict criteria. जो दोनों strict criteria क्या हैं? It must have at least 1,500 vascular plants as endemic. You have to write this, please. It must have at least 1,500 vascular plants as endemic, which is to say it must have a high percentage of plant life found nowhere else on the planet. A hotspot, in other words, is irreplaceable. Okay, this is much easier. I'm sorry, I'm learning to write with the board. You will have to bear with me for a few classes. Okay, so what is it? Ek to pehla aapka. First is that it should have 1,500. Vascular plants, which is endemic and which is irreplaceable, meaning they are found nowhere on this earth. तो अगर ये यहाँ पे खत्म हो गए तो ये extinction की तरफ बढ़ जाएंगे और नहीं हो सकता. It must have 30% or less of its original natural vegetation. In other words, it must be threatened. So like I said, there is species richness. It must have 1,500 at least endemic plant species which are vascular. Ab aap vascular plants kya hota hai aapko pata hai? Anybody knows what are vascular plants? They are vascular and non-vascular plants. Ab a plant cell aapne padha hoga biology mein and aap biodiversity padh rahe. So biodiversity is biological diversity. जिसको हमने बायोडायवर्सिटी में कन्वर्ट किया है. हु इज द पर्सन हु कॉइंड द टर्म बायोडायवर्सिटी? हु इज द पर्सन हु कॉइंड द टर्म बायोडायवर्सिटी? ओके, आई विल टेल यू कि हु इज द टर्म पर्सन हु हैज गिवन द कॉन्सेप्ट ऑफ बायोडायवर्सिटी. 1985 दिस कॉन्सेप्ट वॉज कॉइंड बाय अनदर बायोलॉजिस्ट. एनीवेज, आपको वैस्क्यूलर नॉन वैस्क्यूलर प्लांट्स पता है कि नहीं पता है? बट जो आपकी प्लांट सेल होती है वो ऐसे स्क्वायर जैसे आपको दिखाई जाती है
और उसमें यहाँ पे ये वैक्यूल्स होते हैं। ये वैक्यूल्स किस लिए होते हैं? ये प्लांट को वाटर सप्लाई के लिए दे जाते हैं। इसको जाइलम एंड फ्लोएम भी कहा जाता है। डज इट रिंग अ बेल? जो साइंस स्टूडेंट्स होंगे उनको बहुत आसान होगा ये पढ़ने के लिए। सिंपली जस्ट अंडरस्टैंड दैट ऑल वैस्क्यूलर प्लांट्स आर फ्लावरिंग प्लांट्स, दे आर एंजियोस्पर्म्स। तो वो सीड के डिस्पर्सल में भी उनकी मदद होती है। तो ये जो वैस्क्यूलर प्लांट्स होते हैं दे आर अदर देन श्रब्स, दे आर बिगर प्लांट्स। उनको वैस्क्यूल्स की क्यों जरूरत पड़ती है? क्योंकि बाहर तक पानी ले जाने में उनको ये जाइलम एंड फ्लोएम हेल्प करते हैं टू कैरी द वाटर टू द एंड्स ऑफ द ब्रांचेस। तो इनकी ब्रांचेस बहुत बड़ी होती हैं। ऐसे प्लांट्स को हम वैस्क्यूलर प्लांट्स कहते हैं। और फिर इनके साथ एक खासियत क्या होती है कि इनके रूट्स जो है बहुत डीप जाते हैं टू पुल अप द वाटर। जाइलम एंड फ्लोएम हेल्प इन दिस वाटर डिस्ट्रीब्यूशन थ्रू आउट द प्लांट। And such plants are also known as the angiosperms. आपके biology में आपको पढ़ाया जाता होगा, आप you can check out on that. Now I will come to, I've given you three definitions which are important to understand a hotspot. One is species richness, second is your 1500 vascular plants which are irreplaceable, and 30% or less of the vegetation is left, which means that it is on the verge of extinction. अब कॉन्जर्वेशन इंटरनेशनल ने जो 34 हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई किए उनमें से जो 4 हॉटस्पॉट्स इंडिया के हैं हम उनके बारे में आपसे बात करेंगे। बाकियों के बारे में अभी आपसे बात करने से फायदा नहीं होगा। बट लेट मी टेल यू कि पूरा का पूरा साउथ अमेरिका एंड मेजर पार्ट्स ऑफ अफ्रीका इंक्लूडिंग अ स्मॉल पार्ट ऑफ साउथ अफ्रीका ऑल्सो एंड अ पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया आर ऑल पार्ट्स ऑफ दिस चेन ऑफ हॉटस्पॉट्स। इंडिया में कौन कौन से हॉटस्पॉट्स हैं? इंडिया में द हिमालयस। अब हिमालयस जो है इसमें कौन कौन सी रीजन आ रही है? द पार्ट ऑफ द हिमालयस विच आर कमिंग इन पाकिस्तान, सो पैक आर ऑक्यूपाइड कश्मीर का हिस्सा, तिब्बत, नेपाल, भूटान, चाइना एंड म्यांमार। ये एक हॉटस्पॉट्स है विच इज कॉल्ड द हिमालयस। इसमें कहा जाता है कि 10,000 प्लांट स्पीशीज है, 300 मैमल्स है, 970 बर्ड्स है, 170 रेप्टाइल्स हैं एंड 270 फ्रेश वाटर फिशेज हैं। यहाँ पे ओवर ग्रेजिंग की वजह से जो टिबेट का याक है उसने सारी घास खा डाली है और इस वजह से ये एरिया हैज बिकम अंडर अ हॉटस्पॉट। देयर इज अ हैबिटेट लॉस एंड डिग्रेडेशन टू दिस एरिया। द सेकेंड हॉटस्पॉट इज द इंडो बर्मा। दिस इंक्लूड्स नॉर्थ ईस्ट पार्ट ऑफ इंडिया एक्सेप्ट आसाम एंड अंडमान islands and it includes Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia and southern China. यहाँ पे जो white eared night heron है, the grey crowned crocia है और orange neck partridge है, these are all on the verge of extinction. यहाँ पे 1300 different variety of birds आपको मिलती है। तो first आपका hotspot हो गया हिमालय जिसमें अदर कंट्रीज भी आ रही हैं, प्लीज रिमेंबर दैट। सेकंड इज योर इंडो बर्मा व्हिच इंक्लूड्स पार्ट ऑफ द नॉर्थ ईस्ट बट डज नॉट इंक्लूड असम और अंडमान रीजन। इंडो बर्मा का जो एरिया है जो व्हेन वी हैड ड्रॉन दिस पार्ट एंड वी टॉकिंग हियर, जो इंडो बर्मा का एरिया है दिस इज थ्रेटनिंग बिकॉज यहाँ पे कल्टिवेशन बीन गोइंग ऑन फॉर सेंचुरीज नाउ। It is a very highly dense populated area. और जो आपकी density है वो इस वजह से है because of a population bomb which has exploded in that region. We are talking of countries like Bangladesh, we are talking of Myanmar, we are also talking of the northeast states. अब यहाँ पे problem सबसे बड़ी ये है कि the area is biodiversity diversely very rich. Because it's hot and humid throughout the year. But यहाँ पे लोग कौन सा cultivation follow करते हैं? It is called the zoom cultivation. I'm bringing in your geography all the time. Don't forget to read your geography when you attempt your question on environment. ये zoom cultivation की वजह से आप बहुत सारा forest area clear कर देते हैं, बहुत सारे trees burn कर देते हैं और उस वजह से ये जो zoom है या आप इसको shifting cultivation भी कहते हैं, shifting cultivation.
इस वजह से ये एरिया बहुत ज्यादा थ्रेट में है। अब आप एक और हॉटस्पॉट इंडिया का आइडेंटिफाई कीजिए जिसको आप कहते हैं सुंडा लैंड। प्लीज ऑल ऑफ यू गेट दिस कॉन्सेप्ट करेक्ट। सुंडा लैंड, इट्स नॉट द सुंदरबंस, इट इज SUNDA, सुंडा लैंड। सुंडा लैंड में आपका कौन कौन सा एरिया आ रहा है? इसमें आपके निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स आएंगे, इंडोनेशिया आएगा, मलेशिया आएगा, सिंगापुर, ब्रुनाई और फिलीपींस। सो दीज आर ऑल ग्रुप ऑफ आइलैंड्स विच आर कमिंग इन द सुंडा लैंड। सुंडा लैंड इज कंसिडर्ड टू बी वन ऑफ द मोस्ट रिसेंट लैंड मासेस विच वी हैव क्लेम्ड फ्रॉम द सी इन द लास्ट 100 ईयर्स। तो यहाँ पे कई सारे ऐसे स्मॉल आइलैंड्स हैं जो कि बहुत रिच नहीं है अभी सो फार एज फौना इज कंसर्न, मतलब एनिमल्स यहाँ बहुत नहीं मिलते, बट यहाँ की जो प्लांट या फ्लोरा है वो बहुत ज्यादा रिच है। सो दीज आर, यहाँ पे आपको एशियन राइनो भी मिलेगा और यहाँ पे आपको जो है टाइगर भी मिलेगा। और यहाँ पे सबसे ज्यादा कल्टिवेशन रबर का, पाम ऑयल का किया जा रहा है और इस वजह से सुंडा लैंड की बायोडायवर्सिटी बहुत ज्यादा रिड्यूस हो रही है। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट फेमस एरियाज वेयर यू विल फाइंड द राइनोसेरस, द टाइगर, द एलिफेंट, द मंकीज ऑल टुगेदर। वन ऑफ द फ्यू वेरी हॉट स्पॉट्स ऑफ द वर्ल्ड विच हैज सच अ रिच डाइवर्सिटी ऑफ एनिमल लाइफ। There is one island called Sunda. अभी एक वो island है जिसके बारे में एक जगह मैंने जिक्र पढ़ा था in one of the readings कि वहाँ पे animal life अभी कम है but plant life is very diverse and which is threatened by cultivation of palm oil, of rubber plantation and of course rice. ये यहाँ की वजह से इसकी biodiversity reduce हो रही है. Then we come to our western Ghats, we come to this region and we come to Sri Lanka here. ये इट्स द थर्ड हॉट स्पॉट ऑफ अ कंट्री। ये वेस्टर्न घाट्स और श्रीलंका जो है इसमें ट्रिमेंडस पॉपुलेशन प्रेशर है, यहाँ पर एग्रीकल्चर लैंड भी थ्रेटेंड है। वेस्टर्न घाट्स में ऑलरेडी फ्रेगमेंटेड एग्रीकल्चर चल रहा है, अ लॉट ऑफ ट्रीज हैव बीन कट डाउन एंड इट इज ऑन द फ्रिंजेस एंड वर्स्ट हिट बाय द डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द मॉनसून बिकॉज ऑफ द अनप्रिडिक्टेबिलिटी of the monsoons, the western ghats are now getting badly affected. Sri Lanka alone has 140 endemic species of amphibians. Is wajah se is area ko bhi ek hotspot create kiya gaya hai. So we have western ghats and Sri Lanka together. We have got the Sunda lands, jahan ke aapke Nicobar group of islands hai, plus Indonesia, Malaysia, Brunei, Philippines and Singapore. We have the Indo-Burma region, जिसमें पूरा नॉर्थ ईस्ट आता है एक्सेप्ट आसाम एंड अंडमान, और इसमें थाईलैंड, वियतनाम, लाओस, कंबोडिया और सदर्न चाइना है, एंड देन ऑफकोर्स देर आर द हिमालयस। दीज आर द फोर हॉट स्पॉट्स ऑफ आर कंट्री विच वी शेयर विद आर नेबर्स एंड आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। द क्वेश्चन विच विल कम टू यू फ्रॉम हियर इज How many hotspots are there in the world? They will not ask you to name them because 34 naam likhne ke liye aapke paas time nahi hoga. But what is the concept of a hotspot? To aap Norman Myers ka naam likhenge. Aap likhenge ki 1989 mein usne is concept ko laya tha aur tab 18 usne areas identify kiye the aur ab jo ye conservation international hai jiske headquarters Virginia mein hai, अब उसने ये कॉन्सेप्ट लगाया है और 34 हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई किए जिसमें से कि 4 हॉटस्पॉट्स इंडिया में है। फिर वो आपसे पूछेंगे कि व्हाट आर द फैक्टर्स विच आर अफेक्टिंग द बायोडायवर्सिटी ऑफ दीज रीजन्स। द फैक्टर्स विच आर अफेक्टिंग बायोडायवर्सिटी ऑफ एनी रीजन, उसमें आपके जो सेट ऑफ फैक्टर्स हैं दे आर द सेम। ह्यूमन पॉपुलेशन, पॉल्यूशन, क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, construction activities, waste management, these are some of the things which are affecting. तो आपकी जितनी human activity है, एक आध point शायद उसमें miss हो गया होगा, जब मैं conservation लूंगी तो मैं उसको आपको फिर से पढ़ाऊंगी क्योंकि conservation के साथ क्या factors threaten करते हैं
उसे एक्सप्लेन करना आपके लिए ज्यादा इजी हो जाएगा. नाउ आई विल आंसर वन क्वेश्चन मोर विच इज, सो जस्ट बेयर विद मी फॉर 5 मिनट्स मोर. व्हाई इज इंडिया कॉल्ड अ मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्री? India is called a mega biodiversity country because out of the 4 hotspots, जो 34 है हमारे पास, उसमें से 4 India अपने neighbors के साथ share करता है. That is point number 1. Point number 2, and the endemics of the Indian biodiversity is very, very high. The endemics of India's biodiversity is very, very high. About 33% of the recorded flora is endemic to the country. जो plant species हैं यहाँ पे वो 49,219 plant species हैं यहाँ पे. They are out of which the 49,219 plant species which are available in our country, 5,150 are endemic. So 30% of our flora is endemic. Out of the 49,219 plant species, 5,150 are endemic to our country. They are distributed in 141 genera. They are distributed in 141 genera. Ye iska distribution hai. In 141 genera. And 47 families. Genera kya hai? Aapka pura jo ek genetic makeup hota hai. To ye 141 hai aapka. Aur ye ek 47 families ka hissa banta hai. This we are only talking about the endemic flora of India. Please remember this. So we have 49,714 kind of plant species. Jisme se 5,150 aapke endemic hai. ये एंडेमिक आपकी 47 फैमिलीज में मिलते हैं और 141 जेनरा बनाते हैं. दिस इज वन कंडीशन फॉर द फॉर व्हाई इंडिया इज कॉल्ड अ मेगा बायोडायवर्सिटी रीजन. इंडिया हैज 26 रिकॉग्नाइज्ड एंडेमिज्म सेंटर्स दैट आर होम टू अ थर्ड ऑफ ऑल फ्लावरिंग प्लांट्स इन इट्स टू रेलेंस दैट इज द पेलीरेटिक एंड द इंडो मलेशियन एरिया. दे आर 3 बायोम्स दैट इज द ट्रॉपिकल. 3 बायोम्स मतलब 3 काइंड्स ऑफ इकोसिस्टम. एक आपका ट्रॉपिकल ह्यूमिड फॉरेस्ट है, एक आपका ट्रॉपिकल डेसिड्यूस फॉरेस्ट है, एक आपका वार्म डेजर्ट है. जिस वजह से कि हम इसको बायोमास एरिया कहते हैं जो कि पूरी इंडिया की बायोडायवर्सिटी को अफेक्ट करता है. वी हैव 10 बायो ज्योग्राफिक रीजन्स. जो इकोसिस्टम्स मैंने अभी आपको बताए वो 10 है इस देश में एंड दे आर 12 सेंटर्स ऑफ ओरिजिन ऑफ कल्टिवेटेड प्लांट्स. India is one of the 12 centers of origin of cultivated plants. इसका क्या मतलब हुआ कि cultivation में जो 12 देश हैं उनमें से पहला भारत भी था जहां पे कि पौधे उगाए गए. And this we are talking of millions of centuries over which it has taken place. I bring to an end to this session of biodiversity. I have been reading about it a bit too much. It has gone into a great deal of length, but it cannot be helped because the topic itself is very diverse. So, आज आपको बहुत सारे concepts मिले हैं. कई concepts शायद आपको फिर समझ ना आए हो. उनको हम वापस से conservation में लेंगे. But when we are doing conservation, we will do only one thing at a time. जैसे when I take project tiger, I will only talk about the tiger reserve. When I take about wetlands, I'll teach you only wetlands that day. तो शायद आपको थोड़ा आराम हो जाए. थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन. सॉरी फॉर द प्रॉब्लम्स व्हिच हैपेंड बिफोर. दिस बोर्ड इज न्यू टू मी, द कॉन्फ्रेंस रूम इज न्यू टू मी, सो दीज आर सम ऑफ द इश्यूज. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम.